Although we hail from different lands, we share one earth and sky and sun. Remember, friends, the world is one. Hi friends, Nandini Trivedi here. अभी अभी आपने जो इंग्लिश गाना सुना वो किसने गाया है मालूम है? हमारे रफ़ी साहब ने. और कौन से गाने के ऊपर ये गाना आधारित था ये भी मैं आपको बता देती हूँ. आपको ये धुन सुनी सुनाई लगेगी डेफिनेटली. तो इट वॉज बेस्ड ऑन दिस हिंदी सॉन्ग. बहारों फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया. ये दोनों गाने जिस राग के ऊपर आधारित है वो राग है शिवरंजनी. बहुत ही मेलोडियस राग है और शंकर जयकिशन साहब का तो बहुत फेवरेट राग है. इसीलिए बहारों फूल बरसाओ जैसा गाना उन्होंने कंपोज किया, हसरत जयपुरी साहब ने लिखा और रफ़ी साहब ने लाजवाब गाया. और रफ़ी साहब ने पर्शियन, इंग्लिश वगैरह लैंग्वेज में भी एक दो गाने गाए हैं. सो दिस इज़ वन ऑफ देम. सो टुडे आई एम प्रेजेंटिंग अ बुके ऑफ songs based on राग शिवरंजनी. शिवरंजनी राग मूलतः कर्नाटकी संगीत से आया है और उसमें दर्द बहुत है. एक्चुअली ये राग पैथोस का राग है, सैडनेस है. उसमें सेपरेशन ऑफ लवर्स की बात है, स्टार क्रॉस्ड लवर के मन की पीड़ा है, अकेलेपन का एहसास है और साथ में रोमांटिक गाने भी हैं इसमें बने हुए. तो हम कह सकते हैं कि शिवरंजनी विरह और मिलन दोनों का राग है, जिसमें कहीं रुमानियत का एहसास भी होता है हमें और कहीं पे दर्दे दिल की दास्तान भी सुनाई देती है. तो हम आज सुनेंगे राग शिवरंजनी के ऊपर आधारित फिल्मी गाने. आई वुड लाइक टू टेल यू वन मोर थिंग अबाउट दिस राग कि ब्रिटनी स्पीयर्स जो बहुत ही जानी मानी सिंगर है, उन्होंने भी अपना एक गाना था टॉक्सिक करके, उस गाने में राग शिवरंजनी का बेस बनाया है. मतलब जो शिवरंजनी में एक बहुत फेमस गाना है तेरे मेरे बीच में, एक दूसरे के लिए फिल्म का गाना है वो, तो उसमें जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है वो म्यूज़िक का यूज़ भी उन्होंने टॉक्सिक गाने में किया था. सो दिस इज़ सच अ वंडरफुल राग. लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि शिवरंजनी में जो गाने बने हैं हमारे हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में, उसमें कोई कोई गाने बहुत हाई पिच पे हैं और कोई गाने बहुत लो पिच में है. तो उसे एक ही स्केल में गाना, इट इज़ रियली अ डिफिकल्ट थिंग. बट आई एम ट्राइंग टू डू दैट बिकॉज मुझे यहाँ मेडली प्रस्तुत करनी है. सो आई हैव टू स्टिक टू वन स्केल. सो आई एम ट्राइंग माई लेवल बेस्ट. तो चलिए सुनते हैं राग शिवरंजनी के फिल्मी गाने. लागे ना मुराजिया सजना नहीं आए, हाय लागे ना मुराजिया. ओ मेरे सनम, ओ मेरे सनम, दो जिस्म मगर एक जान है हम, एक दिल के दो अरमान है हम. ओ मेरे सनम, ओ मेरे सनम, रंग और नूर की बारात किसे पेश करूं, ये मुरादों की हसी रात किसे पेश करूं, किसे पेश करूं. रंग महल के दस दरवाजे, ना जाने कौन सी खिड़की खुली थी, सैया निकस गए मैं ना लड़ी थी, सैया निकस गए
ही रे, तेरे बिना भी क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना। तेरे मेरे बीच में कैसा है ये बंधन अनजाना, मैंने नहीं जाना तूने नहीं जाना। हाँ पास दे के हमें तुम बुलाओ, मोहब्बत में इतना न हमको सताओ। जाने कहाँ गए वो दिन, कहते थे तेरी राह में नजरों को हम बिछाएंगे, मेरे नैना सावन भादो, फिर भी मेरा मन प्यासा, फिर भी मेरा मन प्यासा। बना के क्यों बिगाड़ा रे नसीबा, ऊपर वाले संसार है एक नदिया, दुख सुख दो किनारे हैं, कहीं दीप चले कहीं दिल, दिल के चलू के मैं तुझको बिठा कर, यादों को तेरी मैं दुल्हन बना कर रखूंगा मैं दिल के पास, मत हो मेरी जाऊं दास। तुम्हें देखती हूँ तो लगता है ऐसे कि जैसे युगों से तुम्हें जानती हूँ, हम तो चले परदेस हम परदेसी हो गए, छूटा अपना देश हम परदेसी हो गए, जरा सामने तो आओ चलिए, छुप छुप चलने में क्या रास है, यू छुप ना सकेगा परमात्मा, मेरी आत्मा की ये आवाज है। कई सदियों से कई जन्मों से रिमझिम के गीत सावन गाए, हाये भीगी भीगी रातों में, भीगी भीगी रातों में। और आखिर में नुसरत फतेह अली खां साहब का एक गाना जो अभी अभी एक नए एल्बम में लिया गया है वो सुनाती हूँ। किन्ना सोना तेनू रब ने बनाया, किन्ना सोना तेनू रब ने बनाया, जी कर देखता रवा, किन्ना सोना तेनू रब ने बनाया। सो दिस इज शिवरंजनी। अब उसका स्ट्रक्चर क्या है उसके बारे में मैं बताती हूँ। शिवरंजनी ऑर्डर जाति का राग है, मतलब उसमें पांच स्वर का इस्तेमाल किया जाता है। वो पांच स्वर है सारे गा पा धा सा, जो भोपाली में स्वर थे वो सेम स्वर राग शिवरंजनी में है, लेकिन शिवरंजनी में गांधार कोमल है, और ग कोमल लेने से राग का मूड कितना चेंज हो जाता है वो हम आरोह एंड अवरोह सुनेंगे तो मालूम पड़ेगा। तो मैं आपको आरोह अवरोह सुनाती हूँ। सारे ग गरी सा,
ये गांधार कोमल जो लिया जाता है उससे पूरी एक सैडनेस की फीलिंग आती है और वो ही इस राग का बेस है। तो आई होप कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। मिलेंगे अगले हफ्ते कोई नए राग के साथ, तब तक स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी एंड स्टे म्यूजिकल। थैंक यू।